आप जैसा कि देख रहे हैं मैं अभी भुट्टा बना रहा हूँ। मैंने अपने लिए बना लिया है, तो मैं अब जा रहा हूँ अपनी बहन के लिए बनाने, क्योंकि ये मेरी मम्मी बोलती है कि बहुत पौष्टिक है, इससे खाने से एनर्जी आती है। तो दोस्तों ये मैं बना रहा हूँ भुट्टे, देखिए। अपने बहन, ये मेरे लिए है, मैं अपनी बहन के लिए बना रहा हूँ दोस्तों। देखिए ये मेरा है, ये मेरी बहन का है, ये मेरी मम्मी का है। भुट्टे हमारे लिए बहुत पौष्टिक होते हैं, तो आपको ताकत मिलती है। तो भुट्टा हम लोग के लिए बहुत पौष्टिक होता है, तो मम्मी हम लोग को टिफिन में भी दे सकती है, तो आप ले जा सकते हैं। तो भुट्टा खाइए, आपका ताकत बढ़ेगा दोस्तों। तो ठीक है, खाइएगा, हमेशा मंगाइएगा और खाइएगा। तो आप लोग देख रहे हैं भुट्टा कितना। तो चलिए भुट्टा खाते हैं। तो आपने बारिश में भुट्टा खाया है कि नहीं, कहाँ से देख रहे हैं वीडियो?